हेलो। देखिए मैं आपके लिए क्या लेकर आया हूँ। ये लैपटॉप के साथ में टाइपराइटर कहाँ से आ गया? लेकिन एक हस्बैंड से क्या होगा? तो आपको कितने हस्बैंड चाहिए? म्यूजिक। बबीता जी सच कह रही है, पतियों को भी व्रत रखना चाहिए। मैं भी रखूंगा बबीता जी के लिए। फंस गया। समझ रहे हो? अरे वो तो कभी भी नहीं मानेंगे। क्यों नहीं मानेंगे? जो बबीता जी से प्यार करता है वो जरूर मानेंगे। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।